अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। मैं हूँ मोहम्मद आतिफ मोइज़ और आप देख रहे हैं राइल टेक्निकल सोल्यूशन। आज हम यहाँ पे एक यूपीएस बना रहे हैं। तो इसको तकरीबन असम्बल तो मैंने कर ही लिया है, जोड़ तो मैंने इसको लिया है और अभी इसकी वीडियो बनाने का ख्याल है। वो भी इमरान की ख्वाहिश थी, इमरान ने कहा है कि इसकी भी वीडियो बना ली जाए। ये यूपीएस है हमारा, यहाँ पे आप देख सकते हैं। ये हम यूपीएस तैयार कर रहे हैं। ये इसका मॉड्यूल है, ये इसकी किट है और ये इसका ट्रांसफार्मर है। ठीक है, तो तकरीबन आधा हम तैयार कर चुके हैं। तो ये दरमियान में क्योंकि वीडियो बन रही है, नहीं तो अगर मैं आपको शुरू से दिखाता तो हम आपको मुकम्मल इसको दिखाते कि हम इसको किस तरह तैयार कर रहे हैं और किस तरह बना रहे हैं। और इस यूपीएस की हम 6 महीने की गारंटी दे रहे हैं। अगर 6 महीने में इसमें कोई मसला होता है तो हम रिस्पॉन्सिबल हैं। तो इसकी मज़ीद डिटेल्स मैं आपको बताऊंगा कि इसके ऊपर हम क्या क्या चला सकते हैं। फ़िलहाल हम इसको एक मेडिकल स्टोर के लिए डिज़ाइन कर रहे हैं, जहाँ पे इसके ऊपर एक फ्रिज भी चलना है और 2 पंखे चलने हैं और कुछ लाइट्स हैं जो इस यूपीएस के ऊपर चलाई जाएंगी। इसके साथ हम सोलर को अटैच करेंगे। सोलर को लगा के और हमारा मुकम्मल लोड दिन को सारे का सारा सोलर के ऊपर चलता रहेगा। तो इसके साथ एमपीपीटी कंट्रोलर का इस्तेमाल किया जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा यूपीएस मुकम्मल हो चुका है। ठीक है जी, तो अभी हमने इसकी वायरिंग वगैरह को सही तरतीब से करना है। अभी हम बस इसको ऑन करके इसकी एक दफ़ा सेटिंग करने लगे हैं। तो अभी हम इसको ऑन करते हैं, बिस्मिल्लाह पढ़ते हैं जी, बिस्मिल्लाह। ये बज़र की आवाज़ के साथ और ये यहाँ से इसको पावर वाले बटन से हम ऑन कर देंगे। हमारा यूपीएस यहाँ पे ऑन हो चुका है, आपको लाइट्स के अंदर से नज़र आ रहा होगा। ठीक है जी, तो अभी हम सिर्फ इसकी सेटिंग वगैरह करेंगे, इसके एम्पेयर सेट करेंगे, इसकी आउटपुट वोल्टेज वगैरह सेट करेंगे। वो भी आपको कोशिश करते हैं कि हम आपको दिखाते हैं कि कैसे हम सेटिंग करेंगे। ये अभी हमने इसको सीरीज़ में लगा दी है। अभी हम इसके आउटपुट वोल्टेज चेक करने लगे हैं, आपको दिखाते हैं। ये यहाँ पे इस टाइम ये तो है हमारी लाइट के वोल्टेज आ रहे हैं। इसको हम बंद करेंगे। ये अभी यूपीएस के वोल्टेज शो हो रहे हैं, 205 वोल्टेज हमारे इस टाइम तकरीबन आ रहे हैं। ठीक है जी, हम इसको तकरीबन लेके जाएंगे 230 240 पे जाके हम इसको सेट करेंगे और इसकी आउटपुट वोल्टेज हम बढ़ाना शुरू करते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसके अंदर आपको एक वेरिएबल मिल जाएगा जिसके ऊपर आपका लिखा हुआ होगा फिक्स वोल्ट। ये देख सकते हैं यहाँ पे ये आपका फिक्स वोल्ट लिखा हुआ है। यहाँ से हमने इसके वोल्टेज बढ़ाना शुरू कर दिए और तकरीबन ये अभी डाउन कर रहा है जी। ये हल्का हल्का इसको बिल्कुल माइनर घुमाना है। 230 35 240 पे मैं तकरीबन इसको सेट कर दूँगा। आउटपुट वोल्टेज सेट करने के बाद अभी हमने इसके एम्पेयर सेट करने हैं और देखना है कि ये बैटरी को कहाँ पे कट ऑफ करवाते हैं। तो अब हम इसकी चार्जिंग को ऑन कर लेंगे। चार्जिंग ऑन करने के बाद अभी हम इसको यहाँ पे डायरेक्ट लगाएंगे। डायरेक्ट लगा के यहाँ से इस मीटर की मदद से हम इसके एम्पेयर चेक कर लेंगे, ये कितने एम्पेयर के साथ बैटरी को चार्ज कर रहे हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये एम्पेयर ऊपर जा रहे हैं। तकरीबन हम इसको सेट करेंगे 20 एम्पेयर के ऊपर। उस हिसाब से इसकी चार्जिंग को सेट करना है। अभी ये क्योंकि छोटी बैटरी है, अभी ये 32 एम्पेयर दे रहा है। ठीक है, तो मैंने इसको सेटिंग करनी है तकरीबन 20 एम्पेयर तक। ठीक है जी, 20 एम्पेयर तक मैं इसकी सेटिंग कर लूँगा और मैं यहाँ से इसको डाउन करना शुरू करता हूँ। आप देख सकते हैं हमने इसको 20 एम्पेयर के ऊपर सेट कर लिया है।
और अभी बैटरी के वोल्टेज भी चेक कर लेंगे कि हमारी बैटरी कितने वोल्ट पे इस टाइम काम कर रही है, इस टाइम कितने वोल्टेज पे चार्जिंग हो रही है। तकरीबन 13.1 पे है और अभी हमारी बैटरी की काफ़ी ज़्यादा चार्जिंग रहती है क्योंकि ये बैटरी बिल्कुल ब्रांड न्यू है और इसको हम फर्स्ट टाइम बिल्कुल चार्ज कर रहे हैं। तो हमने बैटरी का जो कटिंग ऑफ वोल्टेज है वो तकरीबन 13.8 पे हमने इसको सेट करना है। 13.8 पे हम इसको ट्रिप करवा देंगे। सेकंड नंबर पे जो हमारी सेटिंग होगी वो हम बैटरी डाउन के ऊपर भी इसको ट्रिप कर सेटिंग करेंगे और मेन लो के ऊपर भी हम इसकी सेटिंग करेंगे। अभी एक दफ़ा मैं इसका बैटरी लो वाला भी सेट कर लेता हूँ। ये मेन लो है और ये बैटरी लो है। अभी बैटरी लो को सेटिंग करने का तरीकाकार भी देख लेते हैं। जी डियर फ्रेंड्स, हमारा यूपीएस यहाँ पे बन के रेडी हो चुका है, आपके सामने है। अभी ये देख सकते हैं मैंने आउटपुट पे इसकी वायर लगाई हुई है और हम फ्रिज को स्टार्ट करने लगे हैं। ठीक है, ये आउटपुट पे वायर लगी हुई है और सीधी यहाँ से इधर आ रही है ये वायर और ये कनेक्ट हुई हुई है टेस्ट लीड के साथ। ये टेस्ट लीड और वो फ्रिज का जो है शू पड़ा हुआ है और ये फ्रिज को सीधी तार जा रही है। वो फ्रिज भी हमारे पास तैयार होने के लिए आया हुआ है, तो मैं उसी का कंप्रेसर चला के इसके ऊपर टेस्ट करने लगा हूँ। तो मैं आपको भी दिखाते हैं, इसको ऑन करके साथ हमने एम्पेयर मीटर लगाया हुआ है और ताकि आपको भी अच्छे से समझ आए। अभी मैं यूपीएस को ऑन करने लगा हूँ और आप भी इसका टार्क देखिएगा। अभी फ्रिज ऑन हो जाएगा। अभी ये ऑन किया है और आपके सामने कंप्रेसर इस टाइम ऑन हो चुका है। इसने बेहतरीन स्टार्टिंग टार्क दी है। ठीक है, मैं वहाँ पे कंप्रेसर के पास जाके भी आपको कंप्रेसर के ऊपर लोड डाल के भी दिखाता हूँ क्योंकि अभी तो कंप्रेसर फ्री चल रहा है। ये आप देख लें, अभी मैं इसकी हवा को कंट्रोल कर रहा हूँ और बेहतरीन तो ये हमने तैयार किया है। तो अभी यहाँ पे भी आप फिर से दोबारा से इसके एम्पेयर चेक कर सकते हैं। तकरीबन 15, 16, 14 इतने एम्पेयर पे ये चल रहा है। ठीक है जी, और ये आप यहाँ पे भी देख सकते हैं मेरा इस टाइम शॉप पे जो लोड है वो 0/0 है क्योंकि मैंने इसको इसके ऊपर नहीं चलाया हुआ। ठीक है, ये बैटरी पड़ी हुई है, हमने इसको कनेक्ट किया हुआ है और हमारा तकरीबन जो काम है इसका रेडी मुकम्मल हो चुका है। बस थोड़ी बहुत इसकी सेटिंग होगी और ये चल जाएगा। ये जो हमारा यूपीएस तैयार होके जा रहा है ये हम मेडिकल स्टोर के ऊपर भेज रहे हैं। मेडिकल स्टोर के ऊपर वहाँ पे जाके ये चलेगा और अब इसकी बस वायरिंग को थोड़ा सा प्रॉपर करेंगे, मतलब इसको टाई वगैरह, केबल टाई वगैरह लगाएंगे हर एक चीज़ साइड पे ताकि काम साफ़ सुथरा नज़र आए और यूपीएस को पैक कर देंगे। जी तो डियर फ्रेंड्स, अगर आप भी इस किस्म का मेयारी काम करवाना चाहते हैं, आप भी अपना यूपीएस बनवाना चाहते हैं तो आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। रॉयल टेक्निकल सॉल्यूशंस पिनवाल रोड पे हमारी वर्कशॉप है और इंशाल्लाह आपको मेयारी काम करके दिया जाएगा। ये चीज़ आपको 1 बाय 1 स्टेप बाय स्टेप दिखाने का मकसद ये है कि हम इस तरह इस काम को कर रहे हैं। वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी बनानी पॉसिबल इसलिए नहीं होता, एक तो देखने वाला बोर हो जाता है और सेकंड हमारे पास भी इतना टाइम नहीं होता। हम ये भी वीडियो बहुत मुश्किल से शूट कर रहे होते हैं क्योंकि जब हम वीडियो बनाते हैं तो साथ एक बंदा पक्का वीडियो पे हो जाता है, कैमरा हाथ में पकड़ लेता है और हमारे काम का बहुत ज़्यादा अर्ज होता है। लेकिन फिर भी हम अपने व्यूअर्स के लिए, अपने कस्टमर्स के लिए वीडियो इसलिए बना रहे होते हैं कि चलें सब के लिए आसानी हो जाए। अगर कोई बंदा हमारे काम का म्यार देखना चाहता है, कोई बंदा हमारे काम को देखना चाहता है तो हम उसको वीडियो से दिखा देते हैं, या बाज़ लोग आते ही हमें सोशल मीडिया से टच करते हैं कि यार हमें आपका काम पसंद आया है तो हमें ये वाला काम चाहिए। तो इंशाल्लाह मिलते रहेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। तो ये तो चीज़ें ऐसे ही तैयार होती रहेंगी, हम बनाते रहेंगे, ये सब कुछ ऐसे ही चलता रहेगा। अपना ख्याल रखिएगा और रॉयल टेक्निकल सॉल्यूशंस को याद रखिएगा। कभी भी कोई टेक्निकल मामलात हों, कोई टेक्निकल मशवरा हो तो आप हमसे किसी भी वक्त ले सकते हैं। ठीक है जी, अल्लाह हाफ़िज़। दुआओं में याद रखिएगा। इंशाल्लाह मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। खुदा हाफ़िज़।